हेलो अस्सलाम वालेकुम पाकिस्तान। दिस इज आनिस कमाल और आप देख रहे हैं पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक फोरम का ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। आज हम बात करेंगे ब्रह्मोस मिसाइल के हवाले से और इसकी स्पेसिफिकेशंस आपको देंगे। साथ ही साथ ब्रह्मोस का एक इंसिडेंट हुआ था जिसके अंदर पाकिस्तान के अंदर ब्रह्मोस आके गिर गया था, इंडिया ने सो कॉल्ड मिस फायर कर दिया था। वो भी आपको इंसिडेंट समझाएंगे और बताएंगे। और इसके बाद, इस इंसिडेंट के बाद जो कुछ हुआ और जो कुछ इसके जियोपॉलिटिकल इंप्लीकेशंस हैं, किस तरीके से ये रीजन को अनस्टेबल कर सकता है और किस तरीके से दुनिया ने इस इंसिडेंट को देखा है, इसके मुतालिक आपको इंफॉर्म करेंगे। तो चले वीडियो की तरफ चलते हैं। ब्रह्मोस बेसिकली, जिसको हम सब जानते हैं PJ-10 भी कहा जाता है, ये एक मीडियम रेंज रैमजेट सुपरसोनिक क्रूज मिसाइल है और ये इंडिया की DRDO और रशिया की NPO का जॉइंट वेंचर है। बेसिकली जो ब्रह्मोस है वो P-8 ऑनिक्स के ऊपर बेस करता है। अगर हम ब्रह्मोस के वेरिएंट्स की बात करें तो इसके अंदर लैंड लॉन्च्ड वेरिएंट भी मौजूद है, इसमें एयर लॉन्च वेरिएंट भी मौजूद है और इसमें सी लॉन्च वेरिएंट भी मौजूद है। बेसिकली लैंड लॉन्च वेरिएंट जो है वो टल बेस्ड है, जो सी बेस्ड वेरिएंट है वो सबमरीन वेरिएंट में भी, सबमरीन से भी लॉन्च किया जा सकता है, शिप से यानी कि फ्रिगेट से, कॉर्वेट से भी लॉन्च किया जा सकता है, ऑब्वियसली डिस्ट्रॉयर से भी लॉन्च किया जा सकता है। और अगर एयर लॉन्च वेरिएंट की बात करें तो चूंकि इस ब्रह्मोस इस वक्त तक सिर्फ इंडिया यूज करता है तो Su-30 MKI जो है वो इसको फायर कर सकता है। रेंज जो है इसकी वो जनरली 500 किलोमीटर है लैंड लॉन्च वेरिएंट्स की अगर हम बात करें और सी लॉन्च वेरिएंट्स की बात करें। लेकिन अगर हम एयर लॉन्च वेरिएंट की बात करते हैं तो वो तकरीबन 450 किलोमीटर है। बिकॉज ऑब्वियसली जब आप एयर लॉन्च वेरिएंट्स की बात करते हैं तो उनमें आपको वेट का बहुत ख्याल रखना पड़ता है, तो उस केस के अंदर आपको जो है वेट थोड़ा कम रखना पड़ता है, तो थोड़ी सी रेंज जो है वो कॉम्प्रोमाइज होती है, जो कि कोई बहुत बड़ी बात नहीं है। हर चीज का जो एयर लॉन्च वेरिएंट होता है उसकी रेंज थोड़ी सी कम होती है। लेकिन ये मैं बता दूं कि ग्राउंड पे स्ट्राइक करने के लिए इस्तेमाल होता है, यानी कि चाहे एयर लॉन्च वेरिएंट हो, चाहे लैंड लॉन्च वेरिएंट हो, चाहे सी लॉन्च वेरिएंट हो, सारे के सारे ग्राउंड स्ट्राइक के लिए काम आते हैं। अब थोड़ी सी बात कर लेते हैं कि ये किस तरह का वॉरहेड कैरी करता है। देखिए, इसका जो वॉरहेड का साइज है वो 200 से 300 kg के दरमियान होता है, लेकिन जो इसमें एक्सप्लोजिव होता है वो न्यूक्लियर भी हो सकता है और नॉन न्यूक्लियर भी हो सकता है, यानी कि कन्वेंशनल जिसके अंदर नॉर्मल एक्सप्लोजिव्स आते हैं और नॉन कन्वेंशनल यानी कि न्यूक्लियर वॉरहेड भी ये कैरी कर सकता है, यानी कि ये एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल है। अगर हम इसकी स्पीड की बात करें तो ये 0.8 मैक की स्पीड जो है ना वो अटेन कर सकता है। इसके अलावा इसमें सी स्किमिंग की कैपेबिलिटी भी मौजूद है, जो कि इसको काफी डेडली बनाती है। जब आपके पास सी स्किमिंग कैपेबिलिटी होती है तो ऑब्वियसली इसका मतलब है कि आप ट्रेन हगिंग की फीचर से जाते हैं तो आपको जो रडार्स हैं उनके लिए इंटरसेप्ट करना काफी या पिक करना जो है वो काफी मुश्किल हो जाता है। अगर हम इसकी गाइडेंस की बात करें तो इसमें जो मिड कोर्स गाइडेंस है वो INS और सैटेलाइट नेविगेशन है, और टर्मिनल फेज के ऊपर यानी कि जब ये स्ट्राइक करने के करीब होता है तो वो एक्टिव रडार होमिंग है। तो ये तो इसकी गाइडेंस के हवाले से इंफॉर्मेशन होगी। अगर हम इसके प्रोपेलेंट की बात करें यानी कि कौन सी चीज है इसको ड्राइव करती है, तो जो स्टेज 1 है उसमें सॉलिड फ्यूल इस्तेमाल होता है और जो स्टेज 2 है उसके अंदर लिक्विड फ्यूल इस्तेमाल होता है, यानी कि 2 स्टेज में इसके रॉकेट्स मौजूद हैं। एक सॉलिड फ्यूल के ऊपर चल रहा है और एक लिक्विड फ्यूल के ऊपर चल रहा है। अगर हम इसकी यूनिट कॉस्ट की बात करें तो तकरीबन ये 3.5 मिलियन US डॉलर्स का एक मिसाइल पड़ता है और जो इसका एक्सटेंडेड रेंज वेरिएंट है वो तकरीबन 4.825 मिलियन डॉलर्स का एक मिसाइल है। अब हम आ जाते हैं ब्रह्मोस का जो इंसिडेंट हुआ है जिसके अंदर इंडिया की आर्म फोर्सेस ने एक ब्रह्मोस मिस फायर किया और वो पाकिस्तान के अंदर आके गिरा, उसके हवाले से हम जो है वो बातचीत करते हैं। देखिए, 9 मार्च 2022 को मियां चन्नू में एक मिसाइल का मलबा गिरा। ठीक है, ये जो पिक्चर्स आप देख रहे हैं ये मिसाइल के मलबे की हैं जो मियां चन्नू से आई थी, और इस मलबे की पिक्चर्स आने के बाद एक खलबली मच गई कि ये क्या हुआ है, ये क्या चीज है और इसका ये क्या है। बहुत से लोग इसको ड्रोन कह रहे थे, कुछ लोग इसको एयरक्राफ्ट कह रहे थे, लेकिन बाद में जो एनालिसिस हुआ, फॉरेंसिक एनालिसिस हुआ, ओवरऑल एनालिसिस हुआ, उससे ये बात सामने आई कि ये ब्रह्मोस है। और पाकिस्तान ने इसको अनाउंस कर दिया कि इंडिया का एक ब्रह्मोस पाकिस्तान में आके गिरा है और उसका ये मलबा पड़ा हुआ है, जिसकी तस्वीरें आप अपने सामने देख रहे हैं। अब जब ये इंसिडेंट हुआ तो इनिशियली तो 2 से 3 दिन तो इंडिया ने माना ही नहीं कि ऐसा कुछ है, कि उन्होंने इसकी सेहत जुर्म से इनकार कर दिया कि ऐसा कुछ हुआ ही नहीं है। लेकिन 2 से 3 दिन के बाद इंडिया ने यह बात मान ली कि हमसे एक ब्रह्मोस जो है वो मिस फायर हो गया। तो आप इमेजिन करें कि एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल उनके मुताबिक मिस फायर हो गया। पाकिस्तान ने रिस्पॉन्सिबिलिटी का मुजाहरा करते हुए यह फैसला किया है कि हम एक ज्वाइंट इन्वेस्टिगेशन चाहते हैं इंडिया के साथ मिलकर, ताकि हम इस इंसिडेंट की जो ओवरऑल सिचुएशन है या ओवरऑल ये क्यों हुआ
उसके हवाले से हम एक कंक्लूजन पे पहुंच सकें ताकि अनबायस्ड कंक्लूजन हो। लेकिन इंडिया ने वो पाकिस्तान की डिमांड नहीं मानी और खुद साख्ता एक इंक्वायरी बिठाई, और जिस इंक्वायरी के बाद 3 अपने ऑफिसर जो कि एयरफोर्स से ताल्लुक रखते थे उनको डिसमिस कर दिया कि इन्होंने वायलेशन ऑफ एसओपी की है, इन्होंने बेसिकली जो है वो नेग्लिजेंस का मुजाहरा किया है, तो इनको जो है वो हम सर्विस से डिसमिस कर रहे हैं। बट यहां पे ये बात आती है कि एक बात कि जो इंडियन आर्म फोर्सेस का डॉक्ट्राइन है 2017 का, उसके अंदर किसी भी न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल की जो ऑथराइजेशन है वो प्राइम मिनिस्टर से कम अथॉरिटी नहीं दे सकती है। अच्छा, यहां पे मैं ये टेक्निकल बात बता दूं कि जो मिसाइल्स होते हैं उनके फायर करने की सीक्वेंस होती है, उसके अंदर कोड्स इन्वॉल्व होते हैं, ये 2-3 अफसर मिलकर नहीं कर सकते, क्योंकि जो वो कोड्स होते हैं वो स्ट्रेटेजिक कमांड के पास होते हैं। वो स्ट्रेटेजिक कमांड नॉर्मल लो लेवल ऑफिसरों को नहीं दे सकती अनटिल कि अनलेस प्राइम मिनिस्टर जो कि नरेंद्र मोदी साहब है उसको अप्रूव ना करें। तो ये एक सीक्वेंस है, ऐसा नहीं है कि 3 लोगों के पास जो है ना वो कोड चला गया तो उन्होंने बटन दबा दिया गलती से और मिस फायर हो गया। इस तरह मिसाइल्स फायर नहीं होते। मिसाइल्स को फायर करने का एक प्रॉपर सीक्वेंस होता है, कोड्स आते हैं, वो कोड्स जो है वो स्ट्रेटेजिक कमांड की तरफ से आते हैं, वो कोड्स कॉम्बिनेशंस के साथ लगते हैं सिस्टम के अंदर, और जो कोड्स लो लेवल कमांड के पास जाते हैं वो बेसिकली प्राइम मिनिस्टर के अप्रूवल के बाद जाते हैं। तो ये बात तो बिल्कुल ही सही नहीं है कि 3 अफसर्स ने जो कि इंडियन एयरफोर्स के थे उन्होंने जो था वो गलती से मिसफायर कर दिया, तो उनके पास कोड्स कहां से आए? उनको किसी ने तो कोड्स दिए हैं, तो अगर उनको किसी ने कोड दिए तो किसने दिए? तो ये एक बहुत बड़ा सवाल है और अभी हम इसको डीप डाउन भी करेंगे, थोड़ा सा सब्र करें वीडियो के अंदर। अच्छा, पाकिस्तान ने क्या रिस्पॉन्स दिया? पाकिस्तान ने बड़ी जिम्मेदार रियासत होने का रिस्पॉन्स दिया। हालांकि पाकिस्तान नो फर्स्ट यूज पॉलिसी को एक्सेप्ट नहीं करता, उसके बावजूद पाकिस्तान ने बड़ी जिम्मेदारी का मुजाहरा किया और पाकिस्तान ने उनका जो मिसाइल उस वक्त पाकिस्तान में आ रहा था उसको पिक कर लिया था। लेकिन पाकिस्तान ने बड़ी जिम्मेदारी के साथ, ताकि रीजन के अंदर कोई जंग ना छिड़ जाए, ओवरऑल वर्ल्ड के अंदर कोई न्यूक्लियर वॉर ना छिड़ जाए, पाकिस्तान ने कोई रिस्पॉन्स जारी नहीं किया और वेट किया। अगर पाकिस्तान इनकमिंग मिसाइल के खतरे के तहत अपनी पॉलिसी जो उसकी ओरिजिनल पॉलिसी है उसके ऊपर जाता तो पाकिस्तान 3 मिसाइल फायर करता, जिसकी वजह से एक जंग छिड़ जाती। लेकिन पाकिस्तान चूंकि एक रिस्पॉन्सिबल स्टेट है, पाकिस्तान ने यह अखज किया कि इनसे मिसफायर हो गया है और इस मिसाइल के अंदर इस वक्त वॉर हेड नहीं है, जो कि वक्त ने फिर साबित किया कि उस वक्त उस मिसाइल के अंदर वॉर हेड नहीं था। नहीं कन्वेंशनल वॉर हेड मौजूद था, नहीं नॉन कन्वेंशनल वॉर हेड मौजूद था। यहां पे मैं ये बात बता दूं कि इनकमिंग मिसाइल का वॉर हेड चेक करने की कैपेबिलिटी किसी के पास भी नहीं है कि इसमें कौन सा वॉर हेड लगा हुआ है, या ये खाली है, क्या ये इसमें न्यूक्लियर वॉर हेड है, या क्या इसके अंदर जो है वो कन्वेंशनल वॉर हेड मौजूद है। तो ये मैकेनिज्म किसी के पास शामिल भी नहीं है। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान के पास इतनी रिसोर्सेज हैं, इतनी इंटेलिजेंस है कि पाकिस्तान ने ये देख लिया था, ये चीज समझ गया था पाकिस्तान के इसके अंदर कोई वॉर हेड नहीं है, खाली आ रहा है। अब इंडिया ने किया क्यों है ये, इसके ऊपर बात करते हैं। इंडिया ने ये चीज इसलिए की है ताकि पाकिस्तान का रिस्पांस देखा जा सके कि पाकिस्तान क्या रिस्पांस करता है। तो वो तो इंडिया का टारगेट अचीव नहीं हुआ, पाकिस्तान तो कोई रिस्पांस ही नहीं किया। इंडिया चाहता था कि पाकिस्तान इधर इसको शॉट डाउन करे इस मिसाइल को, ताकि पाकिस्तान की जो एयर डिफेंस की बैटरीज डिप्लॉयड हुई है उनकी लोकेशन उनको मिल सके, या पाकिस्तान इस मिसाइल के जवाब के अंदर मिसाइल फायर करे ताकि इंडिया फिर यह डिक्लेयर कर सके कि पाकिस्तान जो है देखिए उन्होंने तो हम पे जंग मुसल्लत कर दिया, हमने तो एक ऐसी गलती से मिसाइल चल गया था जिसके अंदर वॉरहेड था, लेकिन पाकिस्तान ने तो वॉरहेड वाले मार दिए। तो दोनों केसेस के अंदर यह बड़ा ही खतरनाक काम है कि आप एक न्यूक्लियर आर्म्ड कंट्री को पोक कर रहे हैं विद अ मिसाइल विच इज ऑल्सो न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल, और इसके इंप्लीकेशंस होते हैं। अगर पाकिस्तान वो चीज करता जो कि पाकिस्तान का डॉक्ट्राइन है कि इन केस ऑफ इनकमिंग मिसाइल दैट टू अ ब्रह्मोस व्हिच इज अ न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल, तो आप इमेजिन करें कि खिता और पूरी दुनिया कहां पे जाती। तो यहां पे बड़ी सुवेर इंप्लीकेशंस हैं, ना सिर्फ खिते के लिए बल्कि पूरे वर्ल्ड के लिए। एक न्यूक्लियर वॉर छिड़ने का खतरा मौजूद था। साथ ही साथ यहां पे एक और रीजन भी हो सकती है कि इंडियन आर्म फोर्सेस के अंदर रोग एलिमेंट्स मौजूद हैं। रोग एलिमेंट्स का मतलब यह है कि वो लोग जो खिते या रीजन को जंग की तरफ धकेलना चाहते हैं, और बीजेपी और आरएसएस का एजेंडा तो हमें वैसे ही पता है कि वो एक अरसे से फॉल्स फ्लैग्स करते हुए आ रहे हैं। तमाम इस बात को मानने को मैं बिल्कुल तैयार नहीं हूं, कोई भी सेंसिबल बंदा ये बात नहीं मान सकता कि एक न्यूक्लियर कैपेबल मिसाइल और ब्रह्मोस जैसा मिसाइल वो मिस फायर हो जाए।
ठीक है, मिस फायर नहीं हो सकता क्योंकि मैंने आपको सीक्वेंस की और जो ओवरऑल कीज होती हैं, जो इसमें सोर्स कोड्स इन्वॉल्व होते हैं और जो ऑथराइजेशन फ्रॉम प्राइम मिनिस्टर एंड दैट टू फ्रॉम स्ट्रेटेजिक कमांड होती है, वो सीक्वेंस में आपको समझा चुका हुआ। यहां पे एक और चीज भी बड़ी वाज़ेह तौर पे हमें नजर आती है कि इंडिया अपनी नो फर्स्ट यूज पॉलिसी से हट रहा है, कि उनकी पॉलिसी ये है कि वो कभी पहले न्यूक्लियर इस्तेमाल नहीं करेंगे, लेकिन उनका ये जो इंसिडेंट उन्होंने किया है, इससे हमें ये चीज साफ नजर आ रही है कि वो किसी वक्त भी मिसफायर कर सकते हैं। अब यहां पे तीन बातें हो सकती हैं। एक तो ये कि इंडिया पाकिस्तान का रिस्पॉन्स चेक करना चाहा था कि हमारा एयर डिफेंस कहां पे डिप्लॉयड है, क्या हम शॉट डाउन कर सकते हैं, क्या हम शॉट डाउन नहीं कर सकते, और हम अगर शॉट डाउन नहीं करते तो हम मिसाइल्स के थ्रू रिस्पॉन्स कैसे देंगे। एक तो ये बात हो सकती है। दूसरी, प्रेजेंस ऑफ रोग एलिमेंट्स हो सकती है कि इंडिया की मिलिट्री के अंदर, आर्मी के अंदर जो है रोग एलिमेंट्स मौजूद हैं। और तीसरा ये कि इंडिया की आर्म फोर्सेस इतनी कैपेबल ही नहीं है कि उनके पास इस लेवल के मिसाइल होने चाहिए जो कि न्यूक्लियर टिप्ड हो या न्यूक्लियर आर्म्ड हो। अब जो हमने आपको तीन रीजंस दी हैं, इन तीनों में से कोई एक रीजन भी अगर वैलिड हो जाती है, क्योंकि तीनों में से कोई एक रीजन तो लाजमी वैलिड है, तो उसके जो इंप्लीकेशन है खित्ते के अंदर वो बहुत ही सुवेर हैं और दुनिया के लिए भी बहुत सुवेर हैं, क्योंकि जब दो न्यूक्लियर आर्म कंट्रीज अगर उनके दरमियान जंग स्टार्ट हो जाए तो उसके इंप्लीकेशन सिर्फ खिते तक नहीं रहते, उसके जो इंप्लीकेशन हैं वो अक्रॉस द बोर्ड जाते हैं, यानी कि वो कहीं भी जा सकते हैं। ये जो न्यूक्लियर वार होती है, ये स्टार्ट करना तो हर किसी के बस में होता है, इसको खत्म कहां पे होगी, ये खत्म कहां पे होगी, ये कोई बंदा भी इसको डिफाइन नहीं कर सकता। तो जो कुछ भी हमने इस वीडियो में बताया है, दुनिया को सोचना चाहिए कि इंडिया के पास क्या न्यूक्लियर मिसाइल होने चाहिए, क्या इंडिया की आर्म फोर्सेस और इंडिया की जो इस वक्त बीजेपी या आरएसएस की डॉक्ट्राइन है, दुनिया को इजाजत देनी चाहिए कि वो उनको इस तरह के मिसाइल अलाउ करें। मैं ये समझता हूं कि ब्रह्मोस की एक्सपोर्ट के ऊपर कंप्लीटली बैन होना चाहिए और दुनिया को इंडिया के ऊपर भी इंटरनेशनल बैन लगाने चाहिए, सैंक्शन लगाने चाहिए इस इंसिडेंट के बाद से, और इस इंसिडेंट की इम्पार्शियल इंक्वायरी होनी चाहिए जिस तरह के पाकिस्तान चाहता है। साथ ही साथ एफएटीएफ को, इंडिया को कम से कम ग्रे लिस्ट में डालना चाहिए, बिकॉज ये एक सुवेर वायलेशन है। और फिर ऑब्वियसली जो कि इंडिया के न्यूक्लियर इंसिडेंट्स इसके अलावा होते रहते हैं, उसके नतीजे में इंडिया ब्लैक लिस्ट भी हो सकता है। तो ये बहुत सारे सवाल हैं जो दुनिया के सामने हमें रखने की जरूरत है, क्योंकि पाकिस्तान ने क्वेश्चन रेज कर दिए हुए हैं। इंडिया के हेजेमोनिक डिजाइन किसी से भी ढके छुपे नहीं है, चाहे वो हरदीप सिंह नाइजरा केस हो, चाहे कतर के अंदर इंडिया के नेवल ऑफिशियल पकड़े जाएं, चाहे कुलभूषण यादव का केस हो जिसको पाकिस्तान ने गिरफ्तार किया था। ये सवाल मैं आपके लिए छोड़े जा रहा हूं, आप इसके जवाब कमेंट बॉक्स के अंदर दें और अपनी आवाज बुलंद करें ताकि दुनिया जो है वो इंडिया के हेजेमोनिक डिजाइन से महफूज रह सके। तो बस आज के लिए इतना ही। अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो कमेंट में हमें लाजमी अपनी आरा से आगाह करें। तो मिलते हैं अगली किसी और वीडियो में। दिस इज आनिस कमाल साइनिंग ऑफ फ्रॉम पाकिस्तान स्ट्रेटेजिक फोरम ऑफिशियल यूट्यूब चैनल। टिल देन टेक केयर, स्टे ब्लेस्ड। पाकिस्तान जिंदाबाद, पाकिस्तान पाइंदाबाद, सबसे पहले पाकिस्तान। थैंक यू।